ये है पानी में रहने वाले गैंगस्टर्स जो कि मगरमच्छ जैसे मॉन्स्टर का शिकार करते हैं। दरअसल ये है जायंट ऑटर, जिन्हें अमेज़न की नदी का डाकू कहना गलत नहीं होगा। डाकू इसलिए क्योंकि ये मस्टिलिड फैमिली में आते हैं, जिसमें हनी बैजर और वल्वरीन जैसे जंगली माफिया शामिल हैं। इसलिए तो जो भी शिकारी इनके इलाके में आता है वो या तो खुद शिकार बन जाता है या तो दुम दबाकर भाग जाता है। और ये हनी बैजर की तरह शिकार करने से पहले जरा भी नहीं सोचते कि सामने कौन सा जानवर है, मतलब सामने एनाकोंडा है या एलिगेटर, पिराना है या मगरमच्छ या फिर कोई इंसान। इनके लिए खाना तो खाना ही है, चाहे वो कोई भी जानवर हो। इन्हें मौका मिले तो ये जैगवार को कच्चा चबा जाएं, पर इन्हें मौका नहीं मिलता और कई केसेस में तो ये इंसानों पर भी हमला करते हुए देखे गए हैं। इसीलिए इस जंगली गुंडे से दूर